क्या हाल चाल है सभी भाइयों के। आज हम जाने वाले हैं अपनी नेक्स्ट बाइक के, मगर वो बाइक बहुत महंगी है। आप सोचते रह जाओगे कि बहुत दुबई से इंपोर्ट कराए है उस बाइक को, तो आधा खर्चा तो मेरा उसमें ही लग गया और आधा बाइक में। तो वो बाइक मुझे पड़ी है 74 लाख की। कि टोटल दुबई से सब इंपोर्ट कराने में सही करते हैं, क्योंकि हमें थंबनेल लेना है। तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन ऑन कर देना मेरे भाइयों। चलते हैं और अब अपनी गाड़ी को सॉन्ग के साथ एंजॉय कीजिए।